अस्सलामुअलैकुम गाइस, कैसे कि मुझे आप जानते हैं, मेरा नाम है अलीरजा। आज की वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है। वीडियो पसंद लगे सब्सक्राइब करें। आज का टॉपिक ये है कि आज आपको हम बताया कि अपने नेम का रिंगटोन कैसे लगाया जाता है। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले आप गूगल ओपन करें। ये गूगल है, इसको ओपन करें। सबसे पहले आप ये लिखना मार्क्स रिंगटोन मार्कअप। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप ओपन कर सकते हैं। ये है ये पहला लिंक है, इसको ओपन कर ले आप। नीचे आ जाए। ये स्टेप 1, एंटर यू नेम। इधर अपना नाम लिखे। ये मैंने लिख लिया। इधर आ जाए स्टेप 2, ये इसका अपने पसंदीदा कॉलिंग टूल लगा सकता है। प्लीज पैकअप द कॉल, सम वन इज कॉल यू। मैं लगाया ये सम वन इज कॉल यू, ये लगा लिया। स्टेप 3 भी है, ये भी आपको बता देते हैं। फोन बेल, मैसेज ट्यून, रिंगटोन हम लगाता है फोन रिंगटोन। उसके बाद आपने ये लिखा है मार्क्स रिंगटोन लिखा हुआ है, इसको ओपन कर ले आप। गाइस, ये हमारी नेम की रिंगटोन बन के आ चुकी है। ये हमारे नेम की रिंगटोन बन के आ चुकी है। ये आपको सुना देते हैं। ये है गाइस, यहाँ से आप डाउनलोड करें। ये हो रही है डाउनलोड। ये हो गई डाउनलोड कंप्लीट। गाइस, वीडियो पसंद लगे लाइक करें, कमेंट करें। इस इस लिंक का इसको मैं डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक दे दूंगा, वहां से आप ओपन कर सकते हैं।